You tell me that there is some smart technology that you have introduced into this office square, you know, working spaces. So tell us about that. So now we have, you know, close to 6 applications जो पूरे office square को drive करती है. Anybody who's 40, 45, been into the business as if, you know, flourishing entrepreneur, उनको हमेशा ये लगता है, मुझे भी लगता है honestly, जब तक मैं आपसे नहीं मिली थी, मुझे भी लगता था कि मुझे अपना ऑफिस खरीदना है. यू नो आई हैव टू हैव माय ओन प्लेस. वो ताला चाबी वाला कॉन्सेप्ट दिमाग में घुसा रहता है. हाउ डू यू फाइट दैट? दे वांट अ वेरी स्मार्ट स्पेसेस जो टेक्नोलॉजी में चल रही हो. दे डोंट वांट यू नो सुबह आ रहे हैं पूछ रहे हैं भैया गार्ड साहब चाबी लेके नहीं आए हैं तो कॉल खुला नहीं, बाहर वेट कर रहा है. यू नो अगर कोई ट्रैफिक में फंस गया तो आप आधा घंटा बाहर ही वेट कर रहे हो, चाय सुट्टा मार रहे हो. यू नो तो बहुत पहली चीज तो कुछ को नहीं चाहिए. आप वो सुबह आगे ना एडमिन वाले इश्यूज में नहीं चाहिए कि भैया ये साफ नहीं हुआ, ये चाय गिरी हुई है, चाय ला दो, चाय ठंडी है. मैंने वो जर्नी देखी है. तो कितना पॉकेट फ्रेंडली होता है? मोर चीपर, मोर फ्लेक्सिबल, मोर अडेप्टेबल, मोर कस्टमाइज फॉर यू. चला आपने दुबई में ऑफिस खोला है, दैट इज यू नो कांग्रेचुलेशन फॉर यू. बट नेक्स्ट टाइम आप जब किसी और कंट्री में एक्सपैंड करोगे तो विल लाइक टू यू नो गो विद यू. हेलो एंड वेलकम टू राबाई राशि फाउंडेशन. टुडेस पॉडकास्ट इज ऑल अबाउट अनलॉकिंग द सीक्रेट्स ऑफ स्केलिंग डायरेक्ट टू कंज्यूमर ब्रांड्स, दैट इज D2C, यूजिंग द पावर ऑफ व्हाट्सएप, SEO एंड मोर विद हर्ष महाजन. एंड ऑल्सो ही विल बी स्पीकिंग अ लॉट अबाउट co-working spaces. Harsh Mahajan is an entrepreneur and a seasoned marketeer, CMO of Office Square, a premium co-working brand. Harsh, आपका बहुत बहुत स्वागत है. Thank you, Rashi ji, for having me here. It's a pleasure. Okay, Harsh, to start with, first tell us about the brand Harsh Mahajan and the different brands and the marketing brands you are dealing into. Over to you. So Rajiv, I'm a small town, you know, turned entrepreneur marketer who has started his career journey in 2011, you know, just, graduating from the college itself. So business kya hai humare khun mein hai. I always wanted to, you know, use the technology and the, you know, marketing to build something big. बट मेरे को वो ट्रेडिशनल सेटअप वाली अप्रोच ना गले पे बैठने वाला असाउंड नहीं आता था. आई वॉन्टेड टू डू समथिंग मोर, समथिंग बिग, मोर स्केलेबल. तो यू नो व्हेन आई पास आउट फ्रॉम द कॉलेज आई वॉन्टेड टू मेक समथिंग बिग. सो आई स्टार्टेड द यू नो फर्स्ट विद द ई कॉमर्स कंपनी विद द नेम स्पोर्टी जिनी, वेयर वी सोल्ड क्लोज टू 25 प्लस ब्रांड्स अक्रॉस इंडिया इन 2011 व्हेन इवन फ्लिपकार्ट और अमेज़न वाज नॉट देयर. सो वी यूज्ड टू सेल लॉट ऑफ यू नो फिटनेस ब्रांड, स्पोर्ट्स ब्रांड. But 2011, the internet penetration was not so high. So, you know, we quickly realized ki ye dhanda cash ban ka zyada hai. Paisa aasani se banega nahi. And being coming from the, you know, business family, you always want to, you know, earn the profit out of it. So then we, you know, pivoted the model, became the sports and fitness aggregation company where we help other companies to build their marketplaces. We were the first e-commerce sellers for Snapdeal. Similarly, we built the category for Snapdeal, Homeshop 18. Ye bhi helped initially Healthcart, worked with IRCTC and so on. So I've worked with close to, you know, almost all technology platforms, marketing platforms and in the space of B2B or B2C. So, you know, so that gives us the confidence, you know, that we can build and scale brands. And then we launched our own, private label in close partnership with Flipkart at that time. So in 2014, we launched our own sports brand with the name Prokite with Flipkart. And eventually we also helped them to make certain private labels for them. So that concept of building, scaling the brands, you know, always flew into my blood and wanted to do more big. So aap kya chahte ho, aap impact create karna chahte ho market mein, society mein. So then, you know, the thought came ki I should, you know, probably help other brands, small and medium enterprises ki jinke saath hum connect kar sakte hain, bada kar sakte hain. Initially kya hua ki ek group minded logo ke saath aap main connect hua, jo fellow
छोटे बड़े ई कॉमर्स सेलर्स थे हु यूज्ड टू डू यू नो 5-6 करोड़ टू यू नो 600 करोड़ रुपया बिजनेस. सो वी फॉर्मड अ स्मॉल व्हाट्सएप ग्रुप, देन व्हाट्सएप ग्रुप ग्रू इनटू एन एसोसिएशन, एंड देन दैट पैशन इवेंचुअली फर्स्ट बिकेम अ हॉबी की यू नो फेलो एंटरप्रेन्योर्स को आप हेल्प करो. फिर क्या होता है जब आप पैशनेटली आप कर रहे हो तो देन ऑल्सो यू रियलाइज की अब सीरियस हेल्प देनी पड़ेगी आपको इफ यू वॉन्ट टू मेक अ मोर इम्पैक्ट, मोर यू नो इम्पैक्ट कि आप सीरियसली चाहते हो कि ब्रांड्स ग्रो करो. देन आई एंटर्ड इन टू अ फुल स्केल यू नो डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी विद द नेम डिजिटल ट्राइंगल, वेयर आई वर्क विद लॉट ऑफ यू नो स्मॉल एंड मीडियम ब्रांड्स टू हेल्प देम विद देयर व्हाट्सएप मार्केटिंग, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, सोशल मीडिया मार्केटिंग. इवन वी हैव नाउ सो मेनी D2C ब्रांड्स इन आर पोर्टफोलियो जिनको जिनके लिए हम किसी के लिए पूरी पूरे एंड टू एंड मार्केटिंग मैनेज करते हैं, किसी के लिए छोटा सा करते हैं. सो मतलब D2C ब्रांड्स कॉन्सेप्ट केम आई थिंक 4-5 ईयर्स बैक जब आपको जागन की तरह यह सुनाई देना शुरू किया. उससे पहले प्राइवेट लेबल आपको मार्केट में सुनाई देता था. सो आई हैव बीन इन टू दिस जर्नी की जहाँ पे ई कॉमर्स ब्रांड्स के बारे में बात होने लगी, प्राइवेट लेबल्स होने पड़ी. अब आप D2C ब्रांड्स यू नो एज अ टिपिकली वी से या टर्म की आप D2C ब्रांड्स है, बट ग्रेजुअली ओवर दैट कर्व क्या होता है, यू वांट अगेन यू वांट टू हेल्प मोर मोर स्टार्टअप्स, मोर SMEs. तो देन आई यू नो लॉन्च ऑफिस केयर इन क्लोज कोलैबोरेशन विद सरोज मित्तल एंड गौरव मित्तल, एंड वी यू नो केम अप विद द कॉन्सेप्ट यू नो दैट वी वांट टू now enter into a totally different segment where we are not even even I don't have any experience of real estate, he doesn't have a real experience of real estate, even Saroji doesn't have a experience of real estate, but we wanted to make something big which can you know help other startups. So we came with the concept of office square ki hame premium co-working and managed office spaces banani hai jo aaj ke modern society ke liye ho, modern youth ke liye ho, और उन कंपनीज के लिए जो एजिलिटी चाहती है, फ्लेक्सिबिलिटी चाहती है. तो आई थिंक वो कोविड का जो टाइम था कि जब आप लोग घर बैठे हो एंड यू ऑल अंडरस्टूड की वी ऑल अंडरस्टूड की ना हाइब्रिड चाहिए होगा, वर्क फ्रॉम होम भी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी भी चाहिए, आई थिंक दैट गेव अस द इम्पेटस कि हमें कुछ ऐसा करना है. उससे पहले तो शायद दूर दूर तक थॉट में भी नहीं था हमारे. लेट्स फर्स्ट स्पीक अबाउट योर व्हाट्सएप मार्केटिंग. ओके, आज भी अगर मेरे को कोई व्हाट्सएप पे कोई एडवर्टिजमेंट या कोई वो आता है तो मुझे इरिटेटिंग लगता है ऑनेस्टली. यू टेल मी हाउ इफेक्टिव इट इज. आई रियल बिकॉज यू आर इनटू इट, सो आई एम आस्किंग यू कि एक्चुअली में लोगों को वो इफेक्टिव लगता है. लेट्स हियर. आज की डेट में क्या है, व्हाट्सएप हमारी ना लाइफ का एक इंटीग्रल पार्ट हो गया है. मतलब आज की डेट में हर SME का धंधा व्हाट्सएप पे चल रहा है. जैसे हमारी लाइफ में दो ही चीजें रह गई है मुझे लगता है, एक व्हाट्सएप रह गया, एक मेल रह गया है, और तीसरा चाहे चलो कॉल है, मतलब सारे दिन आप फोन पे हो. तो व्हाट्सएप से बेटर कनेक्टिंग कुछ नहीं है. अब आप सारी मार्केटिंग जब आप हम यूज करते हैं, SMS करते हैं, तो ओपन रेट ना के बराबर हो. SMS सिर्फ इंसान OTP के लिए यूज करता है. ईमेल्स क्या है कि स्पैम्स में ज्यादा जाती है और सिर्फ काम की मेल आप उन्हीं पर रिएक्ट करना चाहते हो. बट व्हाट्सएप क्या है, हमेशा कनेक्टेड हो अपने लोगों के साथ, ब्रांड्स के साथ. तो वहां पे आज सबसे ज्यादा इफेक्टिव मैकेनिज्म मार्केटिंग के लिए कोई है तो वो व्हाट्सएप है, क्योंकि हर कोई व्हाट्सएप पे है. यू नो यू हैव अ ओपन रेट ऑफ मोर देन 70%. मतलब आप कोई मैसेज भेजते हो तो लगभग 70 लोग उसको, 100 लोगों को भेज रहे हो तो 70 लोग उसको देखते हैं और वो एंगेज भी करना चाहते हैं, बिकॉज यू वॉन्ट अ वेरी स्मॉल क्रिस्टल कंसाइज यू नो मैसेजिंग. अब वो ना वो थोड़े जमाने इंडिया में चले गए कि जब वो लॉन्ग मेल्स लोग पढ़ेंगे कि ऑफर की है और देन यू क्लिक एंड यू वांट दैट यू नो ब्रांड जर्नी टू स्टार्ट. सबको चाहिए शॉर्ट क्विर्की मैसेज हो, इमीडिएट अगर समझ में आएगा तो इमीडिएट वो कॉन्वर्सेशन वहाँ स्टार्ट होगी और वो कन्वर्जन की तरफ वो बढ़ सकती है. बट जो एक्टिवेशन आपको व्हाट्सएप में मिलेगा, जो रिस्पॉन्स मिलेगा, वो आपको किसी मार्केटिंग चैनल में आज की डेट में तो नहीं मिलता, स्पेसिफिकली इंडिया में. Yeah, I think I will next time I get a WhatsApp, you know, some ad on it or maybe some marketing message on it of a brand, मैं देखूंगी जरूर, because I normally archive कर देती हूँ, but this is a valid point. क्योंकि जब आप normal WhatsApp करते हो ना तो normal chats होती हैं. जब आप business communications कर रहे हो ना तो आपके पास buttons हैं, आपके पास एक checklist है,
सो यू डोंट नो कि यू आर कम्युनिकेटिंग विद अ ब्रांड एसेंशियली, बट एक नॉर्मल यूजर को, बट वो ब्रांड की उस मार्केटिंग एक्टिविटीज के साथ, कमर्शियल के साथ कहीं ना कहीं इंटरेक्ट कर रहा होता है और फास्टर ऑफर्स लेता है. मतलब अब आप टिकट भी बुक करते हो तो आपके व्हाट्सएप पे तुरंत टिकट आ जाती है. यू नो यू डोंट वांट टू ओपन कि मैं मेल जाऊँ प्रिंट निकालू, वो इमिडिएट आए आपके पास टिकट अवेलेबल है. आप पॉलिसी वजह से कोई इंश्योरेंस खरीदते हो, इंस्टेंट आपके पास पॉलिसी आपके उसमें है. सो यू नो वो जो कन्वीनियंस है कि आप मल्टीपल मीडियम्स को छोड़ के आना चाहते हो, वो जो पावर है वो व्हाट्सएप ने इंडिया में दे दी है सारे लोगों को. Yeah, I totally agree to what he's saying, ki things have become more convenient for the consumer out there. Okay, Harsh, coming to Office Square. Now, see, first tell us about the whole concept because I believe it is a premium co-working brand. उससे पहले ना मैं एक छोटी सी आपको स्टोरी बैकग्राउंड देता हूँ. यार सब मेरे से पूछते हैं कि आप लोगों ने स्टार्ट कैसे किया. तो स्टार्ट ऐसे किया कि यू नो मी एंड माय पार्टनर पार्टनर्स गौरव एंड सरोज जी, यू नो वी वर सिटिंग टुगेदर एट वन, यू नो एट वन डे वी बोथ लिव ऑलमोस्ट 400 मीटर अपार्ट. तो एक तो हम लोग दोनों ही ऐसे हैं कि जो हम ट्रैवल करते हैं मेरठ से नोएडा डेली एनसीआर डेली, और दोनों रहते भी ऑलमोस्ट 400 मीटर के डिस्टेंस पे है. तो यू नो ही थॉट कि यार मैंने एक ऑफिस बनाने की सोच रहा हूँ और नोएडा में मैंने ऐसे ऐसे लिया है. तो मैं बहुत देर सोचता रहा, मैंने कहा यार इतने बड़े ऑफिस की तो ना आपको तो जरूरत है नहीं, मेरे को भी जरूरत नहीं है, तो हम क्या करें यू नो. तो उस वक्त हमारे पास एक फ्लोर था, आधा फ्लोर ही था इनफैक्ट जो जिस पे काम चलना था. तो वो ना ब्रेनस्टॉर्मिंग करते करते कि नो चलो अब हम कोविड के दौर में आए हैं, हाइब्रिड सबको समझ में आ रहा है, रियल एस्टेट में एंटर करते हैं और कोवर्किंग जैसा कुछ स्टार्ट करते हैं. उस वक्त हमारे लिए कोवर्किंग ना बहुत एक सीरियस वर्जन नहीं था, एक सिंप्लीफाइड वर्जन था. बट वी वॉन्टेड टू मेक अ ग्रेट प्रोडक्ट कि जहाँ पे लोग आके ना एक्सपीरियंस फील करें कि अगर हम कुछ बना रहे हैं तो. एंड वी थॉट कि हम ना एक फ्लोर स्टार्ट करते हैं. सो एक फ्लोर 18,000 फुट की हम बात कर रहे हैं जब हमने सोचा. तो अब जब हमने सोचा कि हमें क्या क्या चाहिए, हमने कहा यार हमें ऑडिटोरियम भी चाहिए, हमें बोर्ड रूम भी चाहिए, हमें कॉन्फ्रेंस रूम भी चाहिए, मीटिंग रूम भी चाहिए, कैफेटेरिया भी चाहिए. तो जब हमने ये सब बनाया जो कि नोएडा में आज भी किसी कोवर्किंग के पास यू नो ऑडिटोरियम 100 सीटर प्लस ऑडिटोरियम नहीं होगा, बूफे एरिया नहीं होगा, 30 सीटर का इतना बड़ा बोर्ड रूम नहीं होगा और ऐसे प्रीमियम फिटआउट्स नहीं होंगे. तो जब हमने पूरा वो फिटआउट वो बन के तैयार हो गया, देन वी रियलाइज कि यार सीटें तो ना बहुत कम आई, प्रॉफिटेबिलिटी कैसे आएगी. तो पर लोगों को पसंद भी आ रहा है, यू नो जो जो आ रहा है हमारे पास उसको हमारी जगह बहुत अच्छी लग रही है. तो यू नो व्हेन यू आर कमिंग अप, आप कभी इतना बड़ा नहीं सोचते. तो डे पास यूजर्स आ रहा है हमारे पास, वो बहुत खुश होके हैप्पी होके जा रहा है. जो ब्रोकर आ रहे हैं वो बहुत हैप्पी है कि यार बहुत डिफरेंट प्रोडक्ट है आपने जो बनाया है. जो स्टार्टअप्स आ रहे हैं दे आर ऑल्सो वेरी एंजॉइंग इट. बट जो कहीं ना कहीं लग रहा है कि अभी स्पेस भी कम है और सेटअप्स भी कम है. देन वी टुक अनदर फ्लोर इन द सेम बिल्डिंग जस्ट डाउनस्टेयर्स कि इसमें बड़ा करते हैं. तो वो बड़ा करने के चक्कर में हमने वो पूरे के पूरे मैनेज ऑफिस ट्रांजेक्शन तब करी. मतलब कोवर्किंग और मैनेज ऑफिस में बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता. कोवर्किंग में प्लग इन प्ले हम इम्यूनिटीज दे देते हैं और मैनेज ऑफिस में हम क्लाइंट के थोड़े से रिक्वायरमेंट के हिसाब से कस्टमाइज कर देते हैं. यू नो सो वी वॉन्टेड टू गिव दैट फ्लेक्सीबिलिटी कि हम क्लाइंट के हिसाब से डिजाइन कर रहे हैं. वो फॉर्चुनेटली 2-3 क्लाइंट्स को बहुत ज्यादा पसंद आया एंड दैट गेव अस द कॉन्फिडेंस कि हम अब बड़ी ट्रांजेक्शंस यू नो कर सकते हैं. और हमें भी मजा आ रहा है कि यू नो आप अच्छे अच्छा ऑफिस बिल्ड करके दे रहे हो, लोग इंजॉय कर रहे हैं, उनकी टीम्स इंजॉय कर रही हैं. सो यू नो दैट गिव्स यू द सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन. फिर आप चाहते हो अब आप और बड़े स्टार्टअप्स के साथ जुड़ो, बहुत सारी यू नो एसएमईज के साथ जुड़ो. देन वी यू नो गेट कनेक्टेड विद लॉट ऑफ IPCs, DPCs, ब्रोकर्स एंड देन वी टुक द मॉडल वेरी सीरियसली. मतलब उससे पहले 35-40 हज़ार फुट तक तो हम सीरियस भी नहीं थे उतना ज़्यादा. देन वी टुक इट वेरी सीरियसली कि नहीं अब हमें जो है एक नेशनल ब्रांड जैसा कुछ बनना है. तो वहाँ हमारी विजन कम्प्लीटली चेंज हुई, थाट्स एकदम कम्प्लीटली चेंज हुई, आर फोकस गॉट कम्प्लीटली चेंज. क्योंकि हमारी इनिशियल प्रोडक्ट सक्सेस एक अच्छी थी. तो एक एक आप जब भी चाहते हो ना, आप चाहते हो एक प्रोडक्ट मार्केट फिट आए, तो आपको लगा कि हाँ हमने एक नोएडा जैसी कॉम्प्लिकेटेड मार्केट में वी हैव गॉट अ प्रोडक्ट मार्केट फिट जहाँ पे प्रीमियम प्रोडक्ट
सिर्फ कोई नहीं बेच रहा था, एक हमसे पहले एक वीवर्क बेच रहा था, एक कोवर्क बेच रहा था। सो एक प्रीमियम प्रोडक्ट वाली लाइन में कोई कॉम्पिटिटर नहीं था। सो वी व्हेन वी एंटर्ड एंड वी रियलाइज कि यस वी हैव दैट पोटेंशियल कि हम एक अपने लिए एक मार्केट कार्व आउट कर सकते हैं। वी आर नॉट एन एंट्री लेवल प्रोडक्ट, तभी हम बोलते हैं कि हम एंट्री लेवल भी नहीं है, प्रीमियम भी नहीं है, बट यू नो वी आर अ काइंड ऑफ एन एस्पिरेशन ब्रांड कि जो एस्पिरेशनल भी है अफोर्डेबल भी है। देन वी टुक दी जर्नी अहेड एंड वी एंटर्ड इन टू गुड़गांव मार्केट, वी डिड अ सेंटर इन सोना रोड, फिर हमने उसके बाद MG रोड वाला सेंटर एक्वायर किया। वहाँ पे जो है वो अब बहुत बड़ा अगेन 30,000 फुट का सेंटर है। फिर उसकी सबकी जो है आप देखते देखते नाउ वी आर कमिंग अप विद अ मैसिव सेंटर ऑफ 1.25 लाख स्क्वायर फीट इन अगेन इन सेक्टर 16 माइक्रो मार्केट इन नोएडा। तो बहुत बड़ा सेंटर है वो मतलब करंट हमारे स्केल से ऑलमोस्ट 4 टाइम्स बिगर है। सो यू नो दैट हमारे ड्रीम्स इतने बड़े हो गए हैं कि हमें अब छोटा समझ नहीं आता। एंड वी सी कि अगर कुछ इम्पैक्ट क्रिएट करना है इन दिस सोसाइटी, आप एक यू नो डिस्टर्ब करना चाहते हो, तो आपको कहीं ना कहीं कुछ बड़ा करना पड़ता है। तो वहाँ पे आई थिंक वी आर स्ट्रेचिंग आवर सेल्स कि हम एक एक डिफरेंट प्रोडक्ट के साथ वहाँ उस मार्केट में एंटर कर रहे हैं। So coming to the facilities, Harsh, you tell me that there is some smart technology that you have introduced into this office square, work, करेक्ट। co-working spaces. So tell us about that. तो अब क्या है कि मैं प्योर मार्केटिंग और टेक्नोलॉजी का बंदा, मेरे को ना ट्रेडिशनल चीजें समझ में नहीं आ रही थी, अगेन आती नहीं है कि आप आओगे ऑफिस में और यूज करोगे। सो आई वांटेड आवर टेक्नोलॉजी टू बी सेंट्रिक टू ऑफिस स्क्वायर कि जो चीजों को कुछ ऑटोमेट करे, कुछ ड्राइव करे। सो नाउ वी हैव यू नो क्लोज टू 6 एप्लीकेशंस जो पूरे ऑफिस स्क्वायर को ड्राइव करती है, जिसमें से एक दो तो आपकी मोबाइल एप्लीकेशंस हैं जो आपकी iOS और आपकी एंड्रॉयड पे हैं, मीटिंग रूम एप्लीकेशंस हैं जो हमारे कॉन्फ्रेंस रूम, मीटिंग रूम्स, बोर्ड रूम को पावर करती हैं। वी हैव अ विजिटर मैनेजमेंट सिस्टम टेक एनेबल्ड जो हमारे विजिटर्स को, हमारे गेस्ट को पावर करता है। देन वी हैव अ टीवी एप्लीकेशन जो हमारे हमने डिस्प्ले पे टीवीज लगाए हुए हैं उनको पावर करती है, सो दैट वी कैन हैव अ यू नो कंसिस्टेंट मैसेजिंग। फिर एडमिन एप्लीकेशंस है जो एडमिन्स को पावर करती है। इम्पॉर्टेंट क्या है कि सारा अलॉन्ग विद जितने भी हमारे डोर्स हैं वहाँ पे ना स्मार्ट IoT सेंसर्स हैं। तो क्या होता था, नॉर्मल EM लॉक या तो आपके पास ट्रेडिशनल लॉक्स होते थे जहाँ आप चाबी से खोल रहे बंद कर रहे हो, और यू हैव अ ट्रेडिशनल EM लॉक जहाँ पे आपके जो बायोमेट्रिक सिस्टम या एक्सेस कंट्रोल सिस्टम्स लगे होते थे। हमने उसको एलिमिनेट करके IoT सेंसर्स हर डोर में लगाए वो सारे। अब आपके पास अगर एक्टिव सब्सक्रिप्शन है तो आपकी मोबाइल पे एप्लीकेशन पे पहली बात वो एक्टिव आपको शो हो रहा होगा, एंड यू हैव एन एक्टिव सब्सक्रिप्शन यू विल बी एबल टू गेट एक्सेस ऑफ योर यू नो ऑफ योर कैबिन और योर स्पेस। तो वहां पे जो आपको चाबी का कोई हिसाब नहीं रखना, डोर का कोई हिसाब नहीं रखना, आपको सुबह आके सेंटर एडमिन से नहीं पूछना कि सर ये क्लीन करा दो, ये ओपन कर दो, एवरीथिंग इज गोइंग इन यू नो ऑटोमेटेड मोड फॉर यू। टेक्नोलॉजी इज वर्किंग फॉर यू, योर योर सब्सक्रिप्शन डेटा इज अवेलेबल, योर प्रिंटर क्रेडिट्स डेटा इज अवेलेबल, योर मीटिंग रूम क्रेडिट्स डेटा इज अवेलेबल, योर बुकिंग इन्फॉर्मेशन इज अवेलेबल, आपके कौन से टीम मेंबर्स हैं उसकी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। आप क्योंकि स्मार्ट टेक्नोलॉजी है तो किसने कितना एक्सेस किया, सो योर देयर इफेक्टिवली देयर अटेंडेंस इज अवेलेबल इन योर मोबाइल एप्लीकेशन। देन यू हैव ऑल दोस यू नो फीचर्स की जिससे आप फेलो एंटरप्रेन्योर्स, फेलो कोलिग्स के साथ चैट कर सकते हो, कंट्रीब्यूट कर सकते हो, इवेंट्स का डेटा रख सकते हो। सो एवरीथिंग इज देयर इन योर एप्लीकेशन। वो जो एक स्मार्ट IoT टेक्नोलॉजी है वो हमने डिप्लॉय करी। पहले पहले हर केबिन के बाहर QR कोड सेंसर वो लगे होते थे, स्कैन जो QR कोड प्रिंटेड है हर केबिन के बाहर, आप एप्लीकेशन से स्कैन करो, यू गेट दैट एक्सेस। अब तो हमने इवन जो हमारे नए सेंटर्स आ रहे हैं उसमें हम 2 स्टेप और आगे चले गए हैं। नाउ नाउ इवन यू डोंट नीड टू स्कैन अ QR कोड, यू हैव एन एक्टिव सब्सक्रिप्शन, योर ब्लूटूथ इज ऑन, यू विल गेट दैट एक्सेस, डोर विल गोइंग टू ओपन ऑटोमेटिकली। तो इवन आपका जो लाइन में खड़े हो गए आप 2 सेकेंड QR भी स्कैन करते हो ना, वो भी हम सेव कर रहे हैं। यू नो सो दैट टेक्नोलॉजी विच विल पावर योर सीमलेस मूवमेंट अक्रॉस दी सेंटर। अब इतने बड़े बड़े अगर हमने सेंटर बनाने हैं तो आई कान यू नो आई डोंट वॉन्ट रूल्स की लोग बड़े पुशी हो, फील हो, लोगों डिपेंडेंट हो मेरी ह्यूमन यू नो ऑफिस स्टाफ के ऊपर।
एंड वी वॉन्ट टू यू नो गिव दम द फ्लेक्सीबिलिटी कि यार उनको लगे मेरा ऑफिस है, जब मैं आ रहा हूँ जब मैं जा रहा हूँ सब कुछ सीमलेस चल रहा है, देर इज नो ह्यूमन इंटरवेंशन. वो सारी चीजें अब आपकी एप्लीकेशन में है और अब और लेवल जा चुके हैं. यू जस्ट नीड टू टैप एंड टैप आउट एंड यू नो गो आउट, जैसे आप मेट्रो स्टेशन में करते. सो हम इतने आगे हमारी टेक्नोलॉजी में आ गए हैं जिसकी वजह से हमारा आई थिंक जो चैट टिक जो सपोर्ट टिकट्स होती है ना कि आपको ये खराब हो गया ये चाहिए, वो हमारा ऑलमोस्ट नागे बराबर है. किसी का कोई बहुत कोई सीरियस इशू होगा तो कोई आएगा, पहले बात तो सीरियस इशू होता ही नहीं तो वो नहीं आता बिकॉज वी हैव इन्वेस्टेड डिप्लॉयड दैट यू नो स्ट्रक्चर लाइक दैट. तो सब कुछ ऑटोमेटेड सा चल रहा है. दिस इज द ब्यूटी ऑफ ऑफिस वेयर की दैट इज पावर्ड ऑन द टेक्नोलॉजी. Let's talk about consumer psychology here now. Okay. So people, if we talk about youngsters or we talk about the new startups, people just the fresh IITians and IIMs, उनके लिए co-working space लेना is like that's that it's their thought process. Okay. But people, anybody who's 40, 45, been into the business as if, flourishing entrepreneur. उनको हमेशा ये लगता है, मुझे भी लगता है ऑनेस्टली, जब तक मैं आपसे नहीं मिली थी मुझे भी लगता था कि मुझे अपना ऑफिस खरीदना है. आई हैव टू हैव माई ओन प्लेस. वो ताला चाबी वाला कॉन्सेप्ट दिमाग में घुसा रहता है. हाउ डू यू फाइट दैट? लेट्स हियर दैट. कोविड के बाद ना बहुत सारी चीजें ना ट्रांसफॉर्म हो गई. लोगों को ये तो समझ में आ गया कि ठीक है ऑफिस चाहिए, बट एट द सेम टाइम ना आपका बहुत सारी चीजें ना और फैक्टर में आ गई. एक तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए आपकी और आपकी टीम को कि कभी भी आए कभी भी जाए. बी दे वॉन्ट अ वेरी स्मार्ट स्पेसेस जो टेक्नोलॉजी पे चल रही हो. दे डोंट वॉन्ट कि यू नो सुबह आ रहे हैं पूछ रहे हैं भैया गार्ड गार्ड साहब चाबी लेके नहीं आए हैं तो कॉल खुला नहीं, बाहर वेट कर रहा है. यू नो हमने वो सीनेरियो शायद देखे होंगे कि कोई नहीं है तो आप वेट कर रहे हो कि भैया वो बंदा लेके आएगा चाबी खोलेगा तो आएगा, और कोई ट्रैफिक में फंस गया तो आप आधा घंटा बाहर ही वेट कर रहे हो, चाय चाय सुट्टा मार रहे हो. यू नो सो वो पहली चीज तो किसी को नहीं चाहिए. दूसरी चीज, तीसरी चीज, यू वॉन्ट वेरी प्रीमियम यू नो फीलिंग. जब आप ऑफिस में घुसो आपको अपने घर के एनवायरमेंट से निकल के यू वॉन्ट अ प्लेस वेर यू कैन यू नो सिट एंड कोलैबोरेट. एक्चुअली आप एक्चुअली सोच पाओ, आइडिया कर पाओ, इनोवेट कर पाओ. एक उसके लिए आपको फेलो एंटरप्रेन्योर्स की जरूरत है, फेलो कम्युनिटी की जरूरत है कि जो आपके जैसा लाइक माइंडेड पीपल की जरूरत है कि जो आपके जैसा सोचते हो और आप उनके साथ इंटरेक्ट कर सको. बी यू वॉन्ट यू नो स्पेस जो आपको वो एनवायरमेंट देगी, आप शांति से सोच रहे हो आप काम कर रहे हो, आप वो सुबह आगे ना एडमिन वाले इश्यूज में नहीं जाइए कि भैया ये साफ नहीं हुआ, ये चाय गिरी हुई है, चाय ला दो चाय ठंडी है. मतलब वो जो यू नो व्हेन यू स्टार्ट, मैंने मैंने वो जर्नी देखी है ट्रेडिशनल ऑफिस में कि जब आप आते हो तो शुरू के 1-1.5 घंटा ना आप अपने इन्हीं चीजों में निकाल देते हो कि भैया ये नहीं चल रहा ये नहीं चल रहा, ये कर दो वो कर दो. आप अपने हाउसकीपिंग स्टाफ के साथ दिमाग मार रहे हो, एडमिन वाले के साथ दिमाग मार रहे हो, एंड यू नो एसेंशियली यू यूज यू वेस्ट योर 2 आवर्स क्रूशियल इनिशियल 2 आवर्स एंड यू स्टार्ट दैट. तो वो सारा जो कोवर्किंग और मैनेज ऑफिस है जो हमारे जैसे प्लेयर्स हैं उन्होंने आई थिंक वो सबसे बड़ी ना हेल्प आउट करा है ईज करने के लिए लाइफ में. सो योर एक्चुअली ऑफिस आवर्स इज योर प्रोडक्टिव आवर्स. मैं अब ये मानता हूँ कि अब मैं घर में अगर बैठा हूँ तो मैं घर में शायद मेरे लिए वेस्ट है, मैं काम ही नहीं कर सकता. लाइक यू नो लास्ट वीक आई वॉज डाउन विद हाई फीवर और समथिंग फैमिली वाज डाउन, तो मैंने सोचा कि मैं कोविड जैसा ट्राई करूंगा काम करने की, मेरे से वो काम ही नहीं हो पा रहा था. यू नो क्यों? क्योंकि आपकी आदत नहीं रही. अब आपको इतनी कोवर्किंग स्पेसेस आपको बिगाड़ देंगे, बिगाड़ इन द सेंस देंगे कि आपको सारी चीजें ना टी इज लग्जरी पे अवेलेबल है कि मैं बस जाऊं तो टी कॉफी आपको अच्छी मिलेगी, आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, कुछ भी आपको चाहिए एवरीथिंग इज अवेलेबल इन योर यू नो एट योर फिंगर टिप्स. और हम तो और आगे जाते हम जाते हैं कि वी से वी आर नॉट अ यू नो कोवर्किंग और अ मैनेज ऑफिस कंपनी, वी से वी आर एन एक्सपीरियंस यू नो हॉस्पिटैलिटी कंपनी, एक्सपीरियंस डिलीवरिंग कंपनी. तो हम ये चाहते हैं कि क्लाइंट को जो भी चाहिए उसकी फिंगर टिप पे अवेलेबल होना चाहिए. So there are very two valid points that Harsh has put across. एक तो ये pocket friendly है. Secondly, productivity आपकी I think double हो गई है. Because वो जब सुबह के fresh hours आप waste कर रहे होते हो in managing your setup, that is already being managed by them. So I think that is something which is very valid what Harsh has just told us. Okay, Harsh,
Now let me ask you how pocket friendly this is, because you know yesterday somebody was asking me that, yaar mehenga hota hoga, you know, because the look, the interiors are beautiful, you know, the offices are super clean. So kitna pocket friendly hota hai? आई थिंक मैं बोलूँगा बहुत पॉकेट फ्रेंडली होता है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा लोगों का एनालिसिस, जब जब मेरे साथ ये स्टार्टिंग में वगैरह बहुत सारे बार क्वेश्चन आएगी, यू नो, आप पर सीट का, क्योंकि टिपिकली भी चार्ज हो ना पर सीट बेसिस, कि आप 10 सीट्स ले रहे हो, 10 12 सीट्स ले रहे हो, एक मैनेजर के भी ले रहे हो, सो यू नो दी को वर्किंग टिपिकली वर्क ऑन अ पर सीट बेसिस। तो एक प्राइस हमने बोली कि यू नो 9,000 रुपये सीट है, 10,000 रुपये सीट है, तो अब उनको समझाना कैसे पड़ता है हमें, और वो समझ भी जाते हैं कि पॉकेट फ्रेंडली कैसे आता है। एक आप कोई एक एरिया लोगे, आप उसकी लीज करोगे, तो वो टिपिकली लीज आपकी जो मार्केट रेट होगी, लेट से आपकी 100 रुपये की है, 70-80 रुपये की आपकी स्क्वेयर फिट लीज है, फिर उसकी एक बिल्डर की कैम होता है जो आप बिल्डर को पे करते हो, कॉमन एरिया मेंटेनेंस आप बिल्डिंग में, फिर आप किसी जो एरिया आप केपेक्स पे इन्वेस्ट करते हो इन बिल्डिंग अपॉन ऑफर्स, यू नो टेबल लाओगे, चेयर लाओगे, फिट आउट्स करोगे उसके, बहुत आज की डेट में तो फिट आउट्स भी बहुत फैंसी हो गए हैं, डिजाइनर लाइट्स हैं, आपका एंटरप्राइज ग्रेड इंफ्रास्ट्रक्चर जो आईटी में लगता है, एक्सेस पॉइंट्स हैं, आपकी रिसेप्शन टेबल्स हैं, कुछ भी है, सो लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट यू आर गोइंग टू डू ऑन दैट यू नो बिल्डिंग अप एन ऑफिस, और वो इन्वेस्टमेंट पर स्क्वेयर फिट बहुत हाई होती है जब आप खुद से कर रहे होते हैं, क्योंकि जब आप छोटा काम करा रहे होते हो तो आप एक एसेंशियली एक रिटेल कस्टमर जैसा एक्ट करते हो, तो आप सब कुछ ही महंगा खरीदते हो और आपको ऑफिस वो बहुत महंगा आता है, तो एक आपको उसकी कॉस्ट आपको बियर करनी पड़ती है, देन यू हायर रिसोर्सेज टू फॉर मैनेजिंग दी ओपेक्स, मतलब ऑपरेशन मैनेज करने के लिए आपको बहुत सारी रिसोर्सेज लगती है, गार्ड आप हायर करोगे, रिसेप्शन हायर करोगे, एडमिन के बंदे रखोगे, अलग से लीजर का कनेक्शन लोगे, पानी का कनेक्शन लोगे, टी रखोगे, टी का, कॉफी का, प्रिंटिंग मशीन रखोगे उसके, तो लॉट ऑफ कॉस्ट कम। जब आप उसे पर शीट निकालते हो तो जब हम लोगों को समझाते हैं तो वो शायद 12,000 15,000 भी जा रही होती है, किसी किसी सिनेरियो में 20,000 भी जा रही होगी, डिपेंडिंग ऑन किस लोकेशन में आप गुड़गांव में हो, नोएडा में हो, दिल्ली में हो, सो डिपेंडिंग ऑन दोज रेंटल्स। तो व्हेन दे कंपेयर विजावेस टू अस, दे फील कि वो ऑलमोस्ट सिमिलर प्राइस पे हैं या थोड़े बहुत प्रीमियम पे हैं, डिपेंडिंग ऑन द स्केल ऑफ द कंपनी, तो वो पॉकेट फ्रेंडली आते हैं। पॉकेट फ्रेंडली के साथ साथ क्या है कि ईज ऑफ यूज जो है, तो आई थिंक वो कन्वीनियंस और पॉकेट फ्रेंडली जब आप कंपेयर करते हो तो कोवर्किंग एंड मैनेज ऑफिस इज डेफिनेटली यू नो चीपर, दे आर मोर फ्लेक्सीबल। आपके पास, आप मेरे साथ 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट भी कर रहे हो, 2 साल का भी कर रहे हो, जब आप बिल्डर के साथ जनरेट करते हो तो आप 5 साल का लॉक इन, 6 साल का लॉक इन, लॉन्गर लीज आप साइन करते हो, आप अपने हिसाब से डिजाइन कस्टमाइज करा रहे हो। अब एक एक दूसरा शौक क्या होता है, मैं सपोज करो अपना ट्रेडिशनल ऑफिस भी खोलना चाहता हूँ गुजरात में, पहले मैं एक कॉन्ट्रैक्टर, एक आर्किटेक्ट को हायर करूंगा, इंटीरियर डिजाइनर को, फिर उसको बोलूंगा ऐसा डिजाइन चाहिए, कॉन्ट्रैक्टर होगा, डिजाइन होंगे, तो आप यो वो एक्सरसाइज आप 2-3 महीने स्पेंड कर लेते हो। यहाँ आपकी को एक ऑफिस स्टार्ट करना है, टिपिकली यू नो डिजाइन एंड बिल्ड एन ऑफिस फॉर अ क्लाइंट इन 30 डेज, तो आप मेरे साथ 30 दिन में स्टार्ट कर लेते हो, वहाँ आप टिपिकली हो सकता है 3 महीने 4 महीने में करोगे, तो वो भी तो एक कॉस्ट सेविंग होती है आपकी। सो यू नो वेन यू कंपेयर लॉट ऑफ दोज फैक्टर्स यू विल सी कि मैनेज ऑफिस, को वर्किंग सेटअप आर मोर चीपर, मोर फ्लेक्सीबल, मोर अडेप्टेबल, मोर कस्टमाइज फॉर यू, एंड दे आर द फ्यूचर, दैट इज वाई वी हैव अ टैगलाइन फ्यूचर वर्क्स हियर। Yeah, I think he explained it well. सबसे ज्यादा तो होता है कि यू नीड सम ऑफिस स्टाफ टू मैनेज, एंड यहाँ पे सब कुछ मैनेज्ड है, एंड आई थिंक दिस इज अ बिग रिलीफ, बिकॉज आपको अपने ऑफिस को, हमारा भी खुद का ऑफिस है तो हमें भी खुद ही मैनेज करवाना पड़ता है. सो आई थिंक नेक्स्ट टाइम तो आपका नया ऑफिस, आप चला आपने दुबई में ऑफिस खोला है, दैट इज यू नो कांग्रेचुलेशंस फॉर यू, बट नेक्स्ट टाइम आप जब किसी और कंट्री में एक्सपैंड करोगे तो पीपल लाइक टू यू नो गो विद यू, कि हां ठीक है हम रांची जी के लिए ऑफिस बनाते हैं वहां पे। Oh, I think we are open to that, and I'm sure कि हमसे बहुत लोगों को फायदा भी होगा. तो अभी तो हमने वहाँ पे कोलैबोरेट किया है किसी के साथ, एंड वी आर यूजिंग देयर ऑफिस, बट डेफिनेटली वी विल बी हैविंग ओन स्पेस वेरी सून नाउ. तो मतलब ये दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि आपको जब मल्टी सिटी एक्सपेंशन करने हैं, मल्टी कंट्री एक्सपेंशन करने हैं, आप ठीक है आदमी यहाँ बैठा है वो अपनी जगह में तो फिर भी वो राजा समझता है अपने आप को, पर जब वो दूसरी जगह जाता है उसको सारे कॉन्ट्रैक्टर्स वेंडर्स को अलाइन करना, बनाने में ऑफिस फिर मेंटेन करने में एक चैलेंज होता है, हमेशा एक चैलेंज रहेगा। को वर्किंग और मैनेज ऑफिस आई थिंक वो एलिमिनेट कर देते हैं आपको, अगर आपको एक स्टैंडर्डाइज एक चाहिए, एक टेस्ट चाहिए सारे ऑफिस में आपके हिसाब से, दैट कैन बी डिलीवर्ड।
यू नो आपकी अगर टीम स्केल कर रही है, यू वांट 100 स्टाफ, 200 स्टाफ, 500 यू नो पीपल टीम, एंड यू वांट कि हर टीम को एक एटलीस्ट एक बेसिक एमिनिटीज एक कॉमन हो, आपके ब्रांड एलिमेंट्स कॉमन हो, वहां पे हम हमारे जैसे प्लेयर्स यू नो बहुत हेल्प करते हैं. सो दिस इज दैट इज वाई दिस इंडस्ट्री इज गोइंग टू यू नो बूम, एंड द फ्लेक्स वर्क स्पेसेस इज डेफिनेटली द फ्यूचर ऑफ इंडिया. Yeah, and I so believe, you know, because when you go towards two-tier cities and three-tier cities, तो वहाँ पे अगर आप नॉर्मल लोगों एंटरप्रेन्योर्स बिजनेसमैन से बात करें तो वो ज़रूर बोलते हैं मॉल में ऑफिस, बड़े ऐसे बिल्डिंग्स में ऑफिस तो बहुत महंगे होते हैं बिकॉज दे डोंट हैव दैट काइंड ऑफ एक्सपोजर. यू नो ऑफ कोर्स अब टू करेक्ट. टियर सिटीज में भी आ रहे हैं ऐसे कोवर्किंग स्पेसेस, बट व्हेन दे कम एंड स्पीक टू पीपल लाइक यू हर्ष, दे अंडरस्टैंड कि ये ज़्यादा सस्ता पड़ता है, यू नो. हाँ, And सस्ता पड़ता है और it's more reachable डिपेंडेबल. करेक्ट. also. Yeah, पार्किंग का हेडेक नहीं है, आपने कन्वीनियंटली जाके वहां पे पार्क कर लिया अंदर. वेयर आर योर डिफरेंट ब्रांचेस, कहाँ कहाँ खुला हुआ है? ये आपने गुड़गांव बताया, सोना रोड एंड तो अभी हमारे दो लाइव सेंटर्स हैं, दो मतलब दो लाइव लोकेशंस पे हमें, सेक्टर 62 नोएडा में, जहाँ पे हमारे पास दो फ्लोर्स है, जो टिपिकली दो सेंटर जैसे जितने बराबर बड़े हो गए. एक हमारा सोना रोड गुड़गांव में लाइव है, फिर हमारा एक सेंटर MG रोड गुड़गांव का एक्सपेक्टेड टू गो लाइव है अप्रैल में, जहाँ पे फिट आउट्स अगेन वो बहुत प्रीमियम फिट आउट्स चल रहे हैं, एक डिफरेंट सेंटर आ रहा है. हम चाहते हो गुड़गांव का एक लैंडमार्क सेंटर जैसा हो, सो उसमें थोड़ा टाइम लग रहा है, बट आई थिंक दैट शुड बी लाइव बाय 1st week of April. नोएडा में सबसे बड़ा हमारा एसेट आ रहा है 1.25 लाख स्क्वेयर फिट का, जहाँ पे हम ग्राउंड फर्स्ट सेकेंड थर्ड कर रहे हैं. अगेन वी हैव ऑलवेज बिलीव कि हम को वर्किंग एंड मैनेज दोनों साथ करना चाहते हैं. सो वी आर नॉट अ प्योर को वर्किंग प्लेयर, नॉट अ प्योर मैनेज ऑफिस प्लेयर, वी आर अ हाइब्रिड ऑफ यू नो बोथ को वर्किंग और मैनेज. वो हम नोएडा में लेके आ रहे हैं, जहाँ पे हम उसको एक प्रीमियम इम्यूनिटी के साथ बिल्ड कर रहे हैं. और वो यू नो ऐसा वो एक सेंटर की एक USP आने वाली है कि जहाँ पे हम आप जैसे एक 5-स्टार होटल में आते हो ना और आप एक्सपीरियंस करते हो वो एक एम्बियंस, तो हम चाहते हैं वो सेंटर उस लेवल की तरह एक तरीके से आए कि जब आप रिसेप्शन लाउंज एरिया में आओ तब आपको वो फील एक आए, फिर आपके पास बहुत बड़ा कैफेटेरिया है, अगेन स्मार्ट मैनेज स्पेस है, तो सब कुछ बहुत बड़े बोर्ड रूम्स, मीटिंग रूम, कॉन्फ्रेंस रूम, मतलब टन्स ऑफ एमिनिटीज आर देयर इन दैट पर्टिकुलर कमिंग एसेट वी आर कमिंग अप विद. Okay, Harsh, I'm sure you would be having a lot of case studies and testimonials of people who are using your space. So, bataye sabko. मैं केस स्टडीज के बारे में, तो वी हैव बिग क्लाइंट यू नो जोमेटो हमारे पास बैठे हैं, वी हैव अनदर लिस्टेड बिग एंटिटी मैस्टेक है, वो हमारा क्लाइंट है, एक नैस्डेक लिस्टेड एंटिटी है कॉग्निक्स, दे आर आर वन ऑफ द क्लाइंट्स, वेरी वेल फंडेड स्टार्टअप है शिप्सी, उनका पूरा HQ हमारे पास है. एक इंडोनेशियन वेरी वेल फंडेड स्टार्टअप है जैसे मेक माई ट्रिप है, जैसे Ticket.com है वो है. सो एंड लॉट ऑफ अदर यू नो गुड स्टार्टअप्स, गुड SMEs आर यू नो सिटिंग विद अस. सो वी हैव अ मिक्स ऑफ लार्ज कॉर्पोरेट्स जिनके छोटे ऑफिसेज हैं, जो ऐसे स्टार्टअप जिन्होंने जस्ट स्टार्ट किया है, जिन्होंने स्केल किया है हमारे साथ. लाइक वी हैव अ क्लाइंट हु स्टार्टेड विद 7 सीट्स सिटिंग विद क्लोज टू 60 सीट्स विद अस यू नो. तो ऐसे बहुत सारे, हमारा रिटेंशन रेट बहुत अच्छा है और बहुत सारे स्टार्टअप्स जो है स्केल करा है हमारे साथ, तो उनको एक्सपीरियंस जो है वो समझ में आता है, उन्हें सर्विसेज समझ में आती है. एंड मैंने अपनी टीम को ना एक चीज पे बहुत ज्यादा फोकस किया है, एक तो मेरी यू नो आई हैव ऑलवेज बिलीव्ड इन इमोशनल इंटेलिजेंस यू नो, सो आई हैव ट्रेन माय टीम कि आपको ना हर क्लाइंट की एक इमोशनल सेंसेस को समझना है. यू नो कोई क्लाइंट के लिए कोई चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, किसी के लिए कोई चीज इंपॉर्टेंट होती है, लाइक किसी के लिए क्लिनलीनेस एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, किसी के लिए इंटरनेट स्पीड एक बहुत बड़ा फैक्टर है, किसी के लिए मेरी ऑफिस की प्राइवेसी एक बहुत बड़ा फैक्टर है. यू नो एक इंडिविजुअल इमोशनल एलिमेंट्स हर एक स्टार्टअप के साथ, हर एक SME के साथ होते हैं. सो मैंने इमोशनल इंटेलिजेंस पर बहुत ज्यादा फोकस किया है कि यू नो यू हैव टू बी वेरी स्मार्ट कि आप क्लाइंट को क्या चाहिए. एंड आर फर्स्ट अप्रोच इज वी नेवर से नो टू एनी क्लाइंट फॉर एनी ऑफ हिज रिक्वायरमेंट. वी ऑलवेज से कि यू नो अलावा अगर कुछ कस्टमाइजेशन भी उसे लेट्स से उसके अपने ऑफिस में करानी है, क्योंकि हर एक स्टार्टअप स्केल करता है तो उसको कुछ एक यू नो रिक्वायरमेंट होगी. सो यू ऑलवेज से यू नो नेवर से नो टू अ क्लाइंट, नोन जैसा कोई शब्द ही नहीं है हमारी डिक्शनरी में,
विल कम बैक एंड से कि ये ऐसा हो सकता है, हम आपको अपग्रेड दूसरी जगह कर सकते हैं या दूसरे केबिन में कर सकते हैं या कस्टमाइज कर सकते हैं, और इट्स सो इन जो उसकी कॉस्ट आएगी. सो नो यू वी ऑलवेज टेक टाइम टू रिवर्ट बैक टू अ कॉम्प्लेक्स क्वेरीज, वी अपफ्रंट डोंट से नो. तो वो एक जो जो कस्टमर फोकस्ड एक फर्स्ट कंपनी होना चाहिए. आर फोकस इज ऑन ऑन वेरी दोज लाइन्स, कि वो चाहे एक सीटर क्लाइंट हो, चाहे वो 10 सीटर हो, चाहे वो 100 सीटर हो, फॉर अस अ क्लाइंट इज अ क्लाइंट. एंड वी आर वेरी फोकस्ड ऑन कि उसको इनकन्वीनियंस नहीं होनी चाहिए. जो भी प्रैक्टिकली पॉसिबल होगा हमारे उसमें वी ऑलवेज कम. जैसे एक करिए क्लाइंट का था कि अब जैसे आप केबिन्स के बाहर ना हमने एक फैंसी नेमिंग होती है और एक नाम, जैसे आप हमारे सिस्टम में यूज की वी हैव अ नेम्स ऑफ ऑल इंटरनेशनल सिटीज एज अ नेम ऑफ अ कैबिन. अगेन वी डोंट वांटेड टू हैव कि एक सीनियर से लगे कुछ डिफरेंट रहे. अब उसमें नंबर होता है, क्लाइंट साइड की मेरे को न्यूमोलॉजी में मानता हूँ मेरे को ना कैबिन का नंबर एक ऐसा चाहिए, एक सीक्वेंस चाहिए. सो मेरे पास रिक्वेस्ट है, मैंने कहा कि मना तुम कर देनी. क्लाइंट कहता है कोई कोई बात नहीं, हम कर देते हैं. वी कैन चेंज दैट सर्टेन थिंग्स विच कैन बी अकोमोडेटेड इफ अ क्लाइंट इज विलिंग फॉर दैट, वी कैन डेफिनेटली डू दैट. सो आई थिंक वो कई बार लोगों की बिलीव्स को ना बहुत सपोर्ट करना पड़ता है. यू हैव टू बी वेरी इंटेलिजेंट टू अंडरस्टैंड कि उनके क्या इमोशंस हैं जो उनके कंफर्ट को, एक्सपीरियंस को ड्रॉ करेंगे. सो आर फोकस इज ऑन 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 दैट लाइन, कि हम हर तरीके से क्लाइंट को हेल्प करने में, एडजस्ट करने में. मेरी पूरी टीम ही रहेगी, सो होल माई टीम. इफ यू से इवन आप मेरे गार्ड से भी बोल दोगे ना तो वो भी किसी चीज को मना नहीं करेगा. हाँ सर, मैं आपको पूछ के जाता हूँ. सो लाइक वी आर ट्रेनिंग आर टीम कि यू हैव टू बी वेरी फोकस्ड ऑन क्लाइंट. सो वो इमोशनल इंटेलिजेंस आई थिंक एक की फैक्टर है जब आप हॉस्पिटैलिटी जैसा बिजनेस ड्राइव कर रहे हो तो, कि हाउ कैन यू स्केल इट. सो उस पर हम फोकस बहुत ज्यादा करते हैं. हाँ, मुझे इस बात पे कोई डाउट नहीं है, बिकॉज जितने अप्रोचेबल हर्ष और उनकी टीम है, आई थिंक नन ऑफ द ऑफिस स्पेसेस आई हैव एक्सपीरियंस्ड, मुझे तो नहीं मिला है. तो दिस इज अ वंडरफुल आई थिंक सेल्स टिप ऑल्सो, कि आप क्लाइंट पे इमोशनल कितना ध्यान देते हैं, एंड आई थिंक दैट इज द रीजन वी कैन सेल बिकॉज ऑल्सो. बिकॉज क्लाइंट एक्वायर करना तो चले, फिर भी एक इनिशियल सेल्स स्ट्रैटेजी है. आपने मार्केटिंग करी, लीड्स आए, आपने आप जब हम जिस इंडस्ट्री में, यहाँ पे बहुत ज्यादा ना मिससेलिंग भी होती है जहाँ पे है, तो भी ऑलवेज से अपफ्रंट की ये नहीं है. क्लाइंट तो चलो ले आ दो, बट क्लाइंट को रिटेन करने के लिए आपको बहुत स्मार्ट होना पड़ेगा. तो क्लाइंट रिटेंशन हमारे में, क्योंकि फॉर अस दे आर कंज्यूमिंग द सर्विसेज बेस्ड ऑन द प्रोडक्ट वी आर बिल्ड. सो दी दी ब्रांड एक्सपीरियंस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ इट. एंड कमिंग फ्रॉम द मार्केटिंग बैकग्राउंड, टेक्नोलॉजी बैकग्राउंड, यू अंडरस्टैंड कि एक्सपीरियंस ही सबसे इम्पॉर्टेंट है क्लाइंट के लिए, बाकी सब सेकेंडरी है. अगर उसको एक्सपीरियंस डे टू डे चीज़ों पर अच्छा मिल रहा है तो बहुत सारे क्लाइंट्स आपके साथ भी कॉपरेट करते हैं अगर कोई कमी है, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें हो सकता है बिल्डर के एंड पे हों, आपके कंट्रोल में ना हो. सो क्लाइंट ऑल्सो अंडरस्टैंड. सो यू हैव टू बी वेरी फ्लेक्सिबल कि आप क्लाइंट के को अपने साथ लेके चलो, क्लाइंट के साथ रेगुलरली बातें करो, एंड देन यू फॉर्म योर टीम की वो जब आप, क्योंकि स्केल करते हो, अब हम भी पर्सनली सबके साथ कनेक्टेड नहीं हो सकते. यू ऑल्सो अंडरस्टैंड, देन इम्बाइब दोज वैल्यूज इन टू योर टीम, कि क्लाइंट को कोई मना नहीं करना. सिट डाउन विद द क्लाइंट, अंडरस्टैंड की क्या है, बिकॉज अल्टीमेटली वो उनका ऑफिस है. आई ऑलवेज से कि हमारा ऑफिस नहीं है, जिसने ऑफिस लिया है वो ऑफिस उसका है, और उसको अपने ऑफिस में कुछ ना कुछ चेंजेस कराने हैं, टेस्ट उसको चाहिए, हमें वो चाहिए. एट द सेम टाइम वी हैव टू इंश्योर कि हमारी क्वालिटी ऑफ जो सर्विसेज है वो कहीं से हैम्पन ना हो. सो सिर्फ हमारा यही है कि वैल्यूएशन है, कि अगर कई बार क्लाइंट्स बोलते हैं कि आप एक काम करो, आप एक ना वर्क स्टेशन ज़्यादा कर दो, ये बोलते हो, तो हम उन्हें बोलते हैं कि मैम ये मूवमेंट के लिए इतनी जगह चाहिए आपको, तभी आपको वो क्लम्जी नहीं लगेगा, क्लॉस्ट्रोफोबिक नहीं लगेगा. एंड समटाइम्स क्लाइंट इनिशियली नहीं अंडरस्टैंड करता, फिर उन्हें समझाना पड़ता है मैम इस इतना डिस्टेंस होना चाहिए, टेयर टेयर टू चेयर टेबल के बीच में आपको लेट से 5 5 फीट का डिस्टेंस चाहिए सर्कुलेशन के लिए, तो वो समझाना पड़ता है. तो बहुत सारे क्लाइंट्स पहले, क्योंकि हर कोई आर्किटेक्चर बैकग्राउंड से भी नहीं आता, इंटीरियर बैकग्राउंड से भी नहीं आता, बट आपको उन्हें प्रैक्टिकली कई बार डिमॉन्स्ट्रेट भी कराना पड़ता है कि देखो मैम नहीं होगा. तो वो एक आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट है क्लाइंट्स को रिटेन करने के लिए, दैट यू टॉक टू देम, यू ऑलवेज अंडरस्टैंड देयर व्हाट देयर इमोशंस इज, क्या वो चाह रहे हैं, और उसके हिसाब से उन्हें हेल्प आउट करना.
तो दैट इज बड़ा की इज एक ऐसी एक छोटा एग्जाम्पल है. एक क्लाइंट हमारे साथ था, देवर सिटिंग यू नो विद 20-30 सीट्स समथिंग. अब उनको हुआ कि यार मेरे को ना, मेरी टीम तो हाइब्रिड है, मेरे सारा यूएस बेस्ड क्लाइंट है. मेरे को थोड़ा सा डाउन साइज करना है क्योंकि मेरी टीम ही नहीं आती, मेरी रात की शिफ्ट है, तो मेरी टीम घर से काम करने जाए, पर मुझे ऑफिस भी नहीं छोड़ना है. अब मैं क्या करूँ? तो हमने ठीक है, हम आपके लिए एक थोड़ा सा छोटा यू नो ऑफिस बना देते हैं, आप वो विकेट कर दो यू नो एंड यू स्टे देयर, बिकॉज ही सेड कि मुझे और कहीं जाना नहीं है ना, मुझे अपनी ही हैज बिग एसेट्स इन हिज ओन पर्सनली, इन द फाउंडर हैज यू नो ह्यूज ओन कन्वेंशनल ऑफिसेस. ही सेड कि मुझे अपने ऑफिस में भी नहीं जाना है क्योंकि मुझे यहाँ इतना मजा आता है, मेरे को ऑफिस भी चाहिए, बड़ा भी नहीं अब रखना क्योंकि वो अफोर्डेबल नहीं रहेगा क्योंकि मेरी टीम ही आती. कोई बात नहीं, हम आपके लिए छोटा वर्जन, एक छोटा ऑफिस आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से यू नो करते हैं, बिकॉज द इंटेंट वाज वी डोंट वांट टू लूज अ क्लाइंट. ठीक है, आज वो डाउन स्केल भी कर रहा है, डाउनग्रेड भी कर रहा है, बट उसके एक वैलिड बिजनेस रीजंस हैं एंड वी कैन वी स्टिल हैव वांट टू सपोर्ट इट. तो वी डिडंट सेट कि नो टू अ क्लाइंट, वी मेंटेन दैट रिलेशनशिप, वी स्टिल होल्ड अ रिलेशनशिप विद अ क्लाइंट एंड वी आर होपिंग कि वो दोबारा बढ़ेंगे तो उनको बड़ा ऑफिस देंगे यू नो. तो हमारा तो शुरू से ही थॉट रहा है, क्लाइंट बढ़ेगा तो आपका धंधा बढ़ेगा, सो आर फोकस इज कि आर क्लाइंट शुड ग्रो, वी विल ऑटोमेटिकली ग्रो. Yeah, and also, I was speaking to some young people the other day, and they gave me a very, very funny aspect to working in a co-working space, and that is, कहने की एक तो हमें I he told me he found the love of his life at a co-working space because there are so many different offices working over there, and वो एक लाइवलीनेस चलती है, आप एक yes. अपने बैठे हो, आप 10 लोगों की, आप सपोज करो टीम है तो वो 10 लोग में है, बट जब वो कोवर्किंग में बैठा हो सकता है किसी के 10 होंगे, किसी के 20 होंगे, किसी के 50 होंगे, तो एक वाइब्रेंसी फील होती है, एक नेटवर्किंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है. यू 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 सिट विद लॉट ऑफ पीपल ऑन अ कॉमन कैफेटेरिया, आप बात करते हो, इंटरेक्ट करते हो, और एक अच्छा क्वालिटी आपके पास इकोसिस्टम बिल्ड होता है यू नो. सो यू नो बट दैट ड्राइव्स दी यू नो कॉन्वर्सेशंस जिसपे आप कन्वर्स. इसी के टाइम पे ना हमने हर फ्राइडे को, व्हाट वी डू इज वी सर्व फ्री यू नो स्नैक्स एंड वी डू स्मॉल इवेंट एवरी फ्राइडे एट आर स्पेस एट ऑल दी सेंटर्स. तो जब लोग, क्या होता है कि वो एक बहाना मिल जाता है कि चलो आज एक समोसा खाना है, एक पकौड़ा खाना है, और उस बहाने वो ना लोग उस टाइम पे इकट्ठा होते हैं, और जब होते हैं तो वो उन्हें एक बहुत अच्छी पॉजिटिव फील आती है. सो दे यू नो दे एंड अ दे बी ऑन अ पॉजिटिव नोट एंड यू वॉन्ट वेन की जब वो मंडे आ रहे हो तो उनको मंडे ब्लूज ना हो रहे हो. यू नो दे शुड फील एक्साइटेड कि यार मैं चलो ऑफिस स्क्वायर में जा रहा हूँ. सो यू नो दैट इज वॉट वी आर ट्राइंग ऑन आर पार्ट, कि उनको ऐसी फीलिंग आए. तो आई थिंक ये बहुत रेलिवेंट आपने जो दिया है कि ये ऐसा हमने भी एक्सपीरियंस किया है कि हमारे जो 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 कस्टमर्स हैं वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड फील करते हैं उस लाइन से. No, I'm 100% sure because getting great friends these days is very difficult. But when you are in a co-working space and you see so many faces, from different brands, koi competition nahi hai. This is pure friendship which comes out of, and of course, करेक्ट networking and business to hota hai drive. This is करेक्ट करेक्ट. absolutely wonderful. Okay, mujhe batao, you are running so many different big businesses, traveling so much every day. Itta muskurate kaise rehte ho aap? क्या रीजन है? लेट्स हियर. तो मैं ये बोलूंगा कि मेरे एक बैचमेट थे, सो आई हैव डन एग्जीक्यूटिव फ्रॉम आईएफटी. तो हमारे ना आईएफटी में एक बहुत सीनियर मेरे बैचमेट थे, रुपिंदर आलूवालिया, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट वो थे, एक बहुत अच्छी ग्लोबल एमएनसी के. तो ऐसे ही एक बार ना हम कॉन्वर्सेशन कर रहे थे, तो ये सेट किया देखो बिजनेस रन करने के लिए ना, क्योंकि उन्होंने इतने स्केल पे बिजनेस किया था, हम तक तो उस स्केल पे टच नहीं किया था. सो ही वॉज मैनेजिंग मोर देन 10,000 करोड़ ऑफ बिजनेस और समथिंग. सेट कि जब आप इस लेवल पे जाना चाहते हो ना, आपके पास दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, एक टाइम मैनेजमेंट है, एक मैन मैनेजमेंट है. सो आई थिंक ओवर दैट पीरियड आई फोकस ऑन दीज टू ओनली, कि सबसे पहले तो आप मैन मैनेजमेंट करो, अपनी टीम को आप मैनेज करो, फिर अपने क्लाइंट्स को मैनेज करो. यू नो दैट्स द फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इट, कि आप कैसे दे रहे हो. बट अब क्या है कि सबके पास है तो 24 आवर्स ही, मेरे पास भी है, आपके पास भी है, दिस इज दी ओनली थिंग विच कैन नॉट बी इनफिनाइट फॉर एनी वन. तो दूसरा एस्पेक्ट फिर आया कि यार टाइम मैनेज करना है. तो हमने अपने अपनी लाइफ स्टाइल को, अपनी ट्रैवलिंग को ऐसे बना लिया कि हम उस जब मैं ट्रैवल कर रहा होता हूँ, लेट्स से आई क्लोज टू आई ट्रैवल 3 आवर्स डेली,
तो मैं उसमें जनरली अपनी टीम के साथ सिंकअप कॉल पे होता हूँ कि इस इंग्लैंड का ये हुआ, इसका ये हुआ, इसका ये नहीं हुआ, या किसी वेंडर के साथ कॉल पे हूँ. सो आई ऑलवेज यू नो ऑलवेज ऑन द कॉल. तो मेरी कॉल हमेशा ऑन द मूव है, और फिर कोई मेरी फिजिकल मीटिंग्स है तो वो मेरी पहुंचने के बाद है, यू नो. सो आई एम एंजॉइंग दैट जर्नी कि आप ट्रैवल करते करते ना सारे काम आप निपटा लेते हो. एंड कई बार क्या होता है, अब आपको पर्सनल टाइम भी देना है, फैमिली टाइम भी देना है, एक्सटेंडेड फैमिली भी होगी, तो उनको भी कॉल आप वो ट्रैवलिंग में एंजॉय करते हो. किसी को आप सुबह कॉल करते हो, किसी को आप रात को कॉल कर लेते हो. सो यू नो दैट्स हाउ यू मैनेज योर वर्क लाइफ बैलेंस. तो मेरे को वर्क बाई लाइफ बैलेंस यही समझ में आता है कि वो घर बैठना नहीं है, इट्स हाउ इफेक्टिवली यू आर मैनेजिंग योर टाइम एंड योर टीम्स टाइम. यू नो आपकी टीम कितनी इफेक्टिवली काम कर रही है, उतनी इफेक्टिव आप हो जाते हो. सो यू आर एज गुड एज यू नो एज योर टीम इज. तो आपको अपनी टीम को नर्चर भी करना है, सपोर्ट भी करना है, और उनको भी फ्रीडम भी देनी है. सो आई थिंक वहीं पे है. सो दैट टिपिकली लाइज कि हाउ मोर प्रोडक्टिव यू कैन बी, टाइम पर्सपेक्टिव एंड यू नो मैन मैनेजमेंट पर्सपेक्टिव. तो मेरा फोकस सिर्फ इसी पे है. So, what is your one final message to all the brands and communities out there? आई थिंक वन फाइनल मैसेज ये है कि इंडिया में, भारत में ना बहुत स्कोप, बहुत पोटेंशियल है. आई थिंक इट यू जस्ट हैव टू फाइंड योर ओन पैशन कि आपको क्या करना है. जो भी कोई आप छोटा भी डिविजन आप पकड़ोगे, हर उसमें एक इमेंस पोटेंशियल है. वी आर दी यू नो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलर्स कंट्री. तो अगर आप इंडिया के बाहर भी नहीं देख रहे ना, इंडिया में इतना बिजनेस है कि अगर उसी को ये कैप्चर कर लो, तो आई थिंक आप कभी, आपको फेलियर की जरूरत नहीं पड़ेगी. और अगर आप एक सिटी भी आप कैप्चर कर लेते हो, देन ऑल्सो इट्स वेरी यू नो ह्यूज बिजनेस फॉर यू. तो कहीं पे भी अगर कोई सोच रहा है कि अपॉर्चुनिटी नहीं है इंडिया में, नहीं है, तो आई थिंक वर्ल्ड इज लुकिंग एट इंडिया राइट नाउ. तो सारी अपॉर्चुनिटी आपके आसपास ही है, जस्ट यू हैव टू चेंज द पर्सपेक्टिव एंड यू नो हैव अ डिफरेंट लेंस कि आप उस वर्ल्ड को कैसे देख रहे हो, और अपने को कैसे आप मॉडिफाई कर रहे हो उस वर्ल्ड को यू नो कैप्चर करने के लिए. Get in touch with him. If you plan to scale up your business and you're looking for a place, you don't need to own like your own Tana Chabi space, but you can of course use the facilities. They have amazing vicinity. They have an amazing campus. You just go ahead, have a look, have some great coffee, and their cafeteria is also amazing. And the hospitality, there is no doubt in that. Harsh, aapka bahut bahut thanks se kiya bhai.